मिर्ची बॉलीवुड। उर्वशी केरला में बाढ़ आई हुई है, तो क्या कहना चाहेंगे डोनर्स के लिए और क्या अपील करना चाहेंगे आप? ये एक ऐसा मौका है, ऐसा टाइम है जब हम सभी को एकजुट होकर के उन पीड़ितों की मदद करनी चाहिए। मैं वही बोलना चाहूँगी। उर्वशी जी फिटनेस को लेकर लड़कियां आजकल आपको बहुत फॉलो करी, तो किस तरह से आप फिटनेस रखते हो और किस तरह से आप टाइम दे पाती है अपने इस बिजी शेड्यूल में? आई थिंक फिटनेस मेरा पहला प्यार है और एक्टर से पहले मैं एक एथलीट हूँ, तो आई लव फिटनेस। मुझे बहुत पसंद है। आई थिंक एक यूथ आइकन होने के वजह से, और आई फील कि मेरी बहुत ज़्यादा बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं अपने देश के यूथ जो है उनको एक पॉजिटिवली मोटिवेट कर सकूँ, इंस्पायर कर सकूँ। तो यही एक छोटा रीज़न है कि मैं मैं फिटनेस वर्कआउट्स करती रहती हूँ एंड आई जस्ट कीप प्रमोटिंग अ पॉजिटिविटी एंड फिटनेस इज़ एक्सट्रीमली इम्पोर्टेंट सभी के लिए, सिर्फ एक्टर्स के लिए ही नहीं। तो इस करके मैं हमेशा प्रमोट करती हूँ। थैंक यू।